Hey guys, welcome or welcome back to my channel. If you're new here, then hi, my name is Revati. I make videos related to fashion, lifestyle, and you'll get to see a lot of vlogs as well on my channel. And also welcome to another episode of Vlogmas. If you've been watching all my episodes of Vlogmas, then I love you. So yeah, and if you haven't been watching, then go and binge watch all the videos I've posted till today, and also this one, watch till the end. Go watch all my Vlogmas videos, because oh my god, it took a lot of effort and it took a lot of sweat to make all these videos. So I hope you appreciate it and I hope you enjoy watching them as well. So basically, this is the first time I'm doing some, you know, one of these kind of series, Diva Log, Vlogmas. These are the kind of series YouTubers usually do, and this is the first time that I am doing. So I'm super excited and super pumped, which you can obviously tell by my, you know, voice. So yeah, so obviously today's video is a highly requested video, because I get that a lot in my DMs, that what do you wear under this, what do you wear under that, what do you wear. So now I'm going to address all those questions. I'm going to tell you what to wear exactly under what and what you should not wear under what. So if you're interested, all my girlies, if you guys are interested in knowing what to wear under what and lingerie 101 that every girl should know, if you're interested to know that, then keep watching. And now, without making this intro, which is already longer than it should be, finally let's just get right away into the video. So basically, this video itself, I'm going to talk part one, like I'm going to talk in two parts. First part is all about the, you know, our bras, all those, you know, the upper part, and then in the part 2 I'll be talking about the lower part, our undies, all the kind of undies you should wear under what and all of that. So let's just quickly begin, because I don't want this video to be longer than it would actually already be. So yeah, now let's start with the first, nipple pasties. Now I've made a whole separate video on nipple pasties. They could nipple pasties is something that, you know, girls with small boobs or breasts should totally have in their wardrobes. Like, it's a must have hi hona chahiye har ladki ke, not just small breasts but even, you know, normal too. Like, oh, it all depends on your comfort. But yeah, nipple pasties is one thing you should definitely have in your wardrobe. So I've made a whole separate video on that. So if you haven't checked out the nipple pasties video, go check it out. That is the first thing you should definitely have in your wardrobe. Okay, nipple pasties. Now that I'm talking about nipple pasties only, there are two more other types of, you know, and they belong to that family only. So I'm gonna quickly talk one by one. Let's talk about the second one. Second one is this, and I got it from Myntra, and it's from the brand Fashion Rack, and it's a free bra, beige in, obviously you can see it's in beige color, it's like your skin color basically. And also it's got a buckle, as you can see over here, which you don't need to fidget with. It's just there for support and to hold these two together, but you do not need to, you know, use it. And as you can see, the inner part of this, it's got these plastics to keep the, you know, the sticky part intact. So that is what. And also it comes with these straps, transparent straps, as you can see. So basically, you can, there are these, you know, I don't know, hoops or loops or whatever you want to call, in which you can like attach these, you know, transparent bra straps. They have like two at the both the corners. I don't know if you can see, but yeah, you can, I mean, just look at it, it's here. So they've got it here at the two edges, like two corners of the bra. I don't know what to call it, but anyway. So basically, you just have to rip this off and adjust it on your boobies and you'll be good to go. That is just exactly what it is. So now for, again on Myntra, you can order it according to your cup size. Whatever your cup size is, uske hisab se aap jaake Myntra pe order kar sakte ho. So maine mere cup size mein order kiya, and obviously main ye nikal ke nahi dikhaungi, because fir kharab ho jayega na uska ye part. So isliye, but yeah, जो भी प्राइस रहेगी यहाँ पे डाल दूंगी. सो बेसिकली अगर आपके ये कौन से टाइप के ड्रेसेस में, देखो जो कम्प्लीटली बैकलेस है, वैसे टाइप के ड्रेसेस पे ये बहुत काम आएगा. एंड स्पेशली अगर आपके ब्रेस्ट स्मॉल है, तो ये आपको मतलब जब ज्यादा सपोर्ट का इश्यू नहीं है तो आप ये पहन सकते हो. अगेन अगर सपोर्ट चाहिए तो ब्रा स्ट्रैप्स आप इसको लगा सकते हो, एंड यू विल बी अगेन गुड टू गो. तो इट इज, दिस वन इज अगेन वन ऑफ दोज थिंग दैट आई थिंक हर लड़की के वार्डरोब में होना ही चाहिए. अगेन ये आपके यूज के हिसाब से आप
आप इसको 4 से 5 या ज्यादा बार भी यूज कर सकते हो, जब तक ये उसका जो गम रहता है जो आपके ब्रेस्ट को होल्ड करता है वो जब तक अच्छा है तब तक आप इसको बेशुमार यूज कर सकते हो, तो देयर इज नथिंग टू वरी। एंड टू बी ऑनेस्ट आई थिंक दिस इज लाइक अ सेवियर। सो ये हॉल्टर नेक टॉप्स हो गए, बैकलेस टॉप्स हो गए, आगे भी अगर बहुत बड़ा प्लंजिंग वी नेकलाइन है उसमें भी दिस विल बी अ गुड थिंग टू वेयर। आई विल ऑब्वियसली एड सम ऑफ द क्लोथ्स अंडर विच यू कैन डेफिनेटली वेयर दिस एंड विच विल बी गुड। सो दिस इज द सेकेंड वन दैट आई थिंक यू गर्ल्स शुड डेफिनेटली हैव। नाउ टॉकिंग अबाउट दिस ओनली, इसके जैसा ही और एक थर्ड है, वो है ये पूरा रबर फॉर्म में, पूरा आगे पीछे कम्प्लीटली रबर फॉर्म में है। बट ये जो है आप देख सकते हो, ये अगेन ये आप मैंने मिंत्रा से लिया है, फैशन रैक से लिया है, सेम ब्रांड आई गेस। तो ये एक्चुअली आप ना ये दोनों आपको कोई भी लॉन्जरी शॉप आपके घर के पास वाला लोकल लॉन्जरी शॉप में ये दोनों मिल जाएगा, तो बिल्कुल फिक्र मत कीजिए। एंड नाउ दैट आई एम टॉकिंग अबाउट दिस, ये अगेन मिंत्रा पे आपके कप के साइज के हिसाब से आपको मिल जाएगा, आपका जो भी कप साइज होगा उसके हिसाब से आपको उस साइज में मिल जाएगा, तो फिक्र मत करिए वो सबका। अगेन ये 4 से 5 बार आपके यूज के हिसाब से आप इसको यूज कर सकते हो। एंड पीछे आप देख सकते हो ये ऐसा है, देखो यहाँ पे सारे ये दिए क्या बोलते हैं यार, मतलब प्रेशर मतलब यू नो वो दिए एयर होल्स या जो भी है जिससे आपके ब्रेस्ट पे एकदम अच्छे से बैठेगा। एंड बीच में ये भी है यू नो थ्रेड, तो ये आप टाइट करवा सकते हो। तो या दैट इज इट, आई डोंट हैव एनीथिंग मच टू से। ये कपड़े का है बटा, ये जो है ये फैब्रिक, इट्स फैब्रिक ब्रापा जो फैब्रिक रहता है ना वही फैब्रिक का है, और वो पहला ऑब्वियसली रबर का है, मैंने आपको बता दिया। तो ये अगेन सेम, दोनों सेम कपड़ों के अंडर यू कैन वेयर इट। ओके, तो या अगेन दिस इज समथिंग यू शुड डेफिनेटली ओन, जो भी आपके लिए कंफर्टेबल रहेगा। दोनों ही कंफर्टेबल है बट अगेन आपकी प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है, तो आप उसके हिसाब से दोनों में कोई भी पहन सकते हो। तो आई रियली वुड रिकमेंड बोथ ऑफ देम। एंड या एक्चुअली मुझे निपल टेप से मेरा इस मतलब हो जाता है, तो मुझे ये दोनों की जरूरत नहीं पड़ती। निपल टेप्स कैसे स्मॉल ब्रेस्ट के लिए है, और ये दोनों कैसे है थोड़े जो जिनके हैवी या बड़े ब्रेस्ट है या फिर जो कंफर्टेबल नहीं है निपल टेप्स यूज करने के लिए, उनके लिए ये वाले दोनों बहुत अच्छे से यू नो यूज में आएंगे। सो या नाउ वी आर डन विद कम्प्लीटली ये बैकलेस और हॉल्टर नेक एंड सारे वी प्लंज नेक लाइन ऐसे टाइप के टॉप्स के अंडर पहनने के लिए ये तीनों है। नाउ यू नो व्हाट टू वेयर अंडर व्हाट, ये तीनों काफी अच्छे हैं। अगर रीजनेबल प्राइस में चाहिए तो निपल टिप सबसे सस्ते हैं, 100 रुपए में आपको मिल जाएंगे। उस पर मैंने कम्प्लीटली एक वीडियो बनाया है, तो आप जाके वो देख लेना। और ये भी देखो, अभी ये आपको दुकान में 250 से 350 या 450 तक मिल जाएगा। एंड ऑनलाइन भी ये जो भी ऑनलाइन रेट ये दोनों के मैंने लिए यहाँ पे है, यहाँ पे कहीं पे तो डाल दूंगी, तो चेक कर लेना। अभी तीन जो मेन थे वो बता दिए, अभी जो नॉर्मल ब्राज़ है लेट्स टॉक अबाउट द काइंड ऑफ ब्राज़ यू शुड वेयर अंडर योर नॉर्मल क्लोथ्स, यू नो डे टू डे लाइफ वाले। नाउ दिस इज द काइंड ऑफ ब्राज़ दैट यू शुड वेयर इन योर डे टू डे लाइफ अंडर योर टी शर्ट्स। एकदम पतला पैड है, ज्यादा है नहीं, ये पुशअप तो बिल्कुल नहीं है, सिर्फ सिंगल पैड है, जस्ट सो दैट योर निपल का पॉइंट ना यू नो दिखे कपड़ों में, उसके लिए ऐसे सिंगल पैडेड ब्राज अच्छे है। दिस इज नॉट ओनली दिस इज आई मीन ऐसे टाइप की ब्रा हर लड़की की वार्डरोब में होनी चाहिए, नो मैटर द साइज ऑफ योर ब्रेस्ट, दिस वन शुड बी देयर इन योर वार्डरोब। एंड न्यूड कलर में होना ही चाहिए, बेज कलर का एक ऐसा ब्रा होना ही चाहिए, एंड बेज हो, ब्लैक हो, व्हाइट हो, ऐसे काइंड के ब्राज यू नो अच्छे रहेंगे, ताकि अगर ट्रांसपेरेंट कपड़े रहे तो ये दिख के नहीं आएंगे। सो दैट इज आई मीन ये एग्जैक्टली मेरे कप के साइज का परफेक्ट है, तो ये बराबर पूरा कवरेज देता है। एंड एक्चुअली बोलो ये परफेक्ट है, जो पुशअप्स में थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल, थोड़ा सा बहुत अनकम्फर्टेबल फील होता है, बट इसमें नहीं, इसमें नॉट 1% डू आई फील अनकम्फर्टेबल। एंड अगेन इसका आप देख सकते हो इतने मोटे ये है, मतलब ये जो है सब ब्राकेट स्ट्रैप का है जो भी है बकल, तो ये इसमें अगेन 3 ये रहते हैं 3, तो यू कैन एडजस्ट अकॉर्डिंग टू योर यू नो प्रेफरेंस। दिस यू कैन वेयर अंडर योर टी शर्ट्स, अंडर योर टॉप्स। अगेन ये आपको अगर थोड़ा सा डीप रहेगा तो उस पर भी ये पहनने को कोई इशू नहीं रहेगा, बट इनके अगर आपको यू नो पुशअप वाला फील चाहिए तो ये उसके लिए नहीं है, दिस इज ओनली फॉर योर डे टू डे नॉर्मल वेयर के लिए, यू नो जस्ट नॉर्मल वेयर के लिए, यू गेट इट राइट। नाउ द नेक्स्ट ब्रा इज दिस वन, यू कैन सी अगेन ये डीप नेक के लिए काफी अच्छा रहेगा, ये एच एन एम
के अगर आपने एच&M का लॉन्जरी हॉल देखा होगा देन यू मस्ट नो आई गॉट इट, यू माइट बी नोइंग दैट आई गॉट इट फ्रॉम एच&M. सो बेसिकली ये थोड़ा सा पुशअप का फील देता है, पुशअप का इफेक्ट देता है और इसमें मैंने इसको यूज किया है एंड काफी कंफर्टेबल है. आई मीन बीइंग अ पुशअप ब्रा, लिटिल पुशअप, नॉट कम्प्लीटली पुशअप, पुशअप रहने के बावजूद ये काफी अच्छा, मतलब इट फील सो कम्फर्टेबल, मैं क्या ही बोलूँ. एंड ब्लैक कलर का ऐसा ब्रा होना अच्छा है, या अगर टी शर्ट के अंदर पहन सकते हो, टॉप के अंदर पहन सकते हो, या आपका कोई अगर डीप नेक का टॉप होगा तो उसके अंदर भी दिस विल लुक रियली नाइस. एंड आई लव दिस, ये भी अगेन डे टू डे वेयर के लिए एकदम परफेक्ट है. एंड या नाउ सपोज ये एक्चुअली यू नो बैंडो ब्रा है, बैंडो काइंड ऑफ ब्रा. यहाँ पे अच्छा सा यू नो वायर दिया है दोनों एजेस पे, इनामो का है ये, नहीं इनामर कहा, इनामो का है. और इसको स्ट्रैप्स भी दिए, बट आपके यू नो अगर ट्यूब टॉप्स रहेंगे एंड इफ यू आर हैवी ऑन योर चेस्ट एंड यू डोंट वांट पैड्स बट यू वांट अ बैंडो यू नो ब्रा, देन दिस इज डेफिनेटली फॉर यू. अगेन इट्स गॉट अ नाइस कवरेज, अगेन आपके यू नो पूरे बूट्स इसमें यू नो ठीक से बैठ जाएंगे एंड कवरेज पूरा देगा आपको जैसा देना चाहिए वैसे. एंड पीछे आप देख सकते हो ये ऐसा टाइनी सा स्ट्रैप है, तो पीछे भी अगर आपका टॉप कितना भी डीप क्यों ना रहे या एकदम अच्छे से बैठेगा. सो आई थिंक दिस इज अगेन अ गुड वन. एंड ये बहुत स्टिफ है तो दिस विल फिट एग्जैक्टली द वे इट शुड. एंड या यू विल फील कंफर्टेबल वेयरिंग योर डीप नेक लाइन्स और यू नो योर बैकलेस टॉप्स वेयरिंग दिस. तो ये बेसिकली उनके तरह ही है बट ये प्रॉपर ब्रा टाइप में है, ठीक है. ये अगेन आप पहन सकते हो स्ट्रैप के साथ, तो आप किसी के साथ भी पहन सकते हो, बट विदाउट स्ट्रैप ये एक्चुअली बैंडो ब्रा है. तो आप यू नो आपके ब्लाउजेस पे पहन सकते हो, बैकलेस पूरा अगर बैकलेस रहेगा डीप वाला बैकलेस तो उस पे पहन सकते हो, किस पे भी पहन सकते हो ना. आई पुट अप मी वेयरिंग इन सम ऑफ दो you know clothes in which you can definitely wear this. Now let's talk about the last bra. So this is a sports bra, as you can see again it's a crop top, you can wear it you know for your athleisure wear like with your gym pants and just go to the gym wearing it just alone, or you could wear this under your gym t-shirt or your teabag t-shirt that you're going to wear for your gym, or just you know however you want to wear this. Is you know it's got pads and aise pads nahi hai, regular pads hai, basic pads hai jaise hone chahiye waise. To yeah ye to main gym ke liye, jab agar mujhe देखो पुशअप पहनने को बहुत अनकंफर्टेबल फील होता है, बट जब अगर मुझे ब्रांड का ये स्ट्रैप और वो सब तकलीफ नहीं चाहिए तो मैं ये डाल देती हूँ. मोस्टली तो मैं ये मैं वर्कआउट करती हूँ जो कि बहुत ही फिलहाल रेयरली हो रहा है, तब मैं ये टाइप के ब्रास पहनती हूँ. बट ये स्पोर्ट्स ब्रा है, ऐसे मेरे पास और है बट मुझे मिल नहीं रहा है वो एग्जैक्ट वाला जो मुझे आपको दिखाना था, वो पता नहीं मुझे अभी फिलहाल मिल नहीं रहा है बिकॉज बहुत ही पसंद है मेरे बेडरूम में. बट एनीवेज कमिंग बैक टू द टॉपिक, आई थिंक एवरी गर्ल शुड डेफिनेटली ओन वन, एटलीस्ट वन लाइक दिस, बिकॉज दिस इज अ गुड यू नो पेयर ऑफ एन इन्वेस्टमेंट. स्पेशली यू कुड वेयर एज आई मेंशन, यू कुड वेयर इट विद एनीथिंग एंड इट विल आई मीन इट इज द काइंड ऑफ थिंग दैट यू कैन जस्ट वेयर इट एंड ये ब्रा वाला इफेक्ट नहीं देता. तो आप एज इट इज उसको खुद से भी पहन सकते हो, जस्ट दिस एंड इट विल लुक गुड. आई थिंक यू गेट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, आई मीन आई सक एट एक्सप्लेनिंग बट आपको समझ गया होगा मेरे को क्या कहना है. तो आप या तो जिपर के साथ डाल सकते हो और ये सिर्फ अंदर पहन सकते हो एंड यू विल बी गुड टू गो. ये काफी शीक और एथलीजर वाइब के लिए ये वाला ब्रा होना ही चाहिए, इट इज अ मस्ट हैव फॉर श्योर. स्पेशली इफ यू आर वर्किंग आउट या समवन हु वर्क्स आउट रेगुलरली यू शुड डेफिनेटली हैव दिस वन. एंड आई एम श्योर यू नो दिस ऑलरेडी बट आई जस्ट थॉट आई शुड मेंशन इट फॉर यू, आई मीन फॉर दोज ऑफ यू हु डोंट नो, राइट. तो यार गाइस दैट वाज द लास्ट ब्रांड, द लास्ट यू नो प्रोडक्ट फॉर दिस फर्स्ट पार्ट. एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू से आई हैव वन यू नो हैवी पुशअप वाले ब्राज ऑल्सो, बट I actually they don't fit me anymore and I don't want to show it on camera. So there if you go to a lingerie, local lingerie store that you have, or even on you know Myntra, Clovia, Zivame, you will find these heavy push-up bras. If you girls are just like me who are not heavy on their butt, so I'm sure you must want that a little bit of cleavage thing. If you want to have going on, then you can definitely wear those heavy push-up bras, because yeah, in case if you want, I have stopped to wearing them because I just don't want to wear them and I don't feel like wearing them. And as it is, I used to wear it so that you know under my t-shirts. I did not wear it for the whole cleavage thing, but I'm just giving a tip over here in case if you, I mean girls like me who don't have cleavage and want some cleavage to be shown and you don't know what to do, then wear heavy push-up padded bras. They will definitely give you a little, not the kind of cleavage that you'll see on regular breast girls or women, but normal thodu sa, which will look decent to be honest. So yeah, if you want, then that kind of bra should definitely be in your wardrobe again, like if you're going on a date night with your
your husband or with your fiance or with your partner and you want to look sexy, then yeah, that kind of bra would make you look sexy. So definitely invest in one heavy padded push-up bra as well. And yeah, with that said, let's begin with the part two. I'm going to talk about panties and underwears and undies and yeah, just that. So let's start with the granny panties. As you can see, this is like a huge panty or underwear or whatever. So yeah, actually, this will come like even above my navel. It is like high, this is a high waist underwear. So if you're someone who has tummy and is, you know, conscious about tummy and you want to wear something like say a bodycon dress, or you want to wear a denim in which your stomach won't be visible way too much, this will, you know, give a proper shape to your stomach, but your stomach will still be visible. I mean, no clothing item or nothing can actually hide your body, right? But this will give a proper structure to it. That is what it will help you to do. And also, especially, you know, जब अपना पेट अंडरवेयर के बाहर निकलता है तो वो कम अनकंफर्टेबल भी फील हो, दैट इज दैट्स व्हाट आई फील. तो उसके लिए दिस इज फॉर कंफर्ट, दिस काइंड ऑफ एन अंडरवेयर इज रियली गुड. ये एक्चुअली बहुत पुरानी हो गई, मैं पहनती नहीं, आई हैव स्टॉप्ड वेयरिंग इट बिकॉज़ आई डोंट नो, आई जस्ट डोंट फील लाइक वेयरिंग इट. सो ये अगेन आपको लोकल लॉन्जरी स्टोर में मिल जाएंगे. एंड फॉर समवन हु हैज अ लिटिल बिट ऑफ स्टमक इशू, इवन फॉर द लीन गर्ल्स दिस कुड बी गुड इफ यू वॉन्ट. वो जो थोड़ा सा भी पेट है ना अंदर दबा के अच्छे से यू नो स्ट्रक्चर दिखाना है आपको, तो ये वाली पैंटी काफी अच्छी रहेगी. सो यू शुड डेफिनेटली हैव वन, ओनली वन इन लाइक ऑफ दिस इन योर वार्डरोब. ऐसा एक टाइप का तो जरूर होना चाहिए ना. लेट्स मूव ऑन टू द सेकेंड. आई एम गोना टॉक अबाउट दिस नाउ. दिस इज अ थॉन्ग, नॉट अ थॉन्ग, I don't know what to call it. I think it's a thong. Yeah, it's a thong. I don't know. It's a Brazilian thong. Yeah, it is a thong. So this is. I'm sorry for being kind of like seeming so confused. Okay, बहुत बड़बड़ कर लिया, but anyway. So this is the other kind of panty. If you must have seen my H&M lingerie haul, you would know. ये ऐसा thong हर एक लड़की के इसमें होना चाहिए ना. आप सोच रहे होंगे आपको fancy नहीं दिख रहा है. This is not just. ये कोई cute lingerie है या fancy है इसके लिए नहीं. बट फॉर योर कम्फर्ट, अभी जैसे हम वो टाइप के पैंट्स पहनते हैं, जेगिंग्स हो गए या थिन मटेरियल का अगर आपको कोई पैंट रहेगा तो आपकी पैंटी लाइन दिखती है, राइट? या फिर जिम का, लेट्स टॉक अबाउट जिम पैंट्स. व्हेन यू वेयर योर जिम पैंट्स, इवन इफ यू वेयर द सीमलेस पैंटी ना, वो भी दिखती है उसमें. तो उस टाइम पे वो सीमलेस पैंटी का भी लाइन ना दिखे, इसलिए आपको ऐसा थॉन्ग पहनना चाहिए. सो दैट फॉर बेसिकली आपके जिम और पतले टाइप के लेगिंग और उस सब में आपका पैंटी लाइन ना दिखे, उसके लिए यू शुड डेफिनेटली ओन वन थॉन्ग. सो यू विल फाइंड इट एनी वेयर, लोकल लॉन्जरी स्टोर, ऑनलाइन तो बहुत सारे जगह पे मिल जाएगा. सो सो दिस इज अ थॉन्ग. आई मीन आज तक मेरे पास थॉन्ग नहीं था, पिछले कुछ 5-6 महीने पहले मैंने खरीदा है जिनम से. एंड एवर सिंस आई ओन अ थॉन्ग, आई रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ इट. एंड या इट डज फील अनकम्फर्टेबल इन द बिगनिंग, बट यू गेट यूज टू इट एंड यू अंडरस्टैंड हाउ टू यूज इट. सो या वन यू one girl should definitely, I mean a girl should definitely own a thong for sure, not just to look sexy for your partner but for your own self, because under your clothes you don't want that, you know, panty line to be visible. So for that, thong is gonna be your savior. Now as we talk about panty lines, this is the seamless panty. As you can see, this is a grayish seamless panty. So if you wear this under your denim, normal denim or whatever, then your panty line won't be visible. I think I see a lot of women not paying attention to these details, and it really breaks my heart, because when you see a panty line, it doesn't look good. Okay, in case if you don't care, then it is okay ki apni choice apni hoti hai, so you know nobody should have a say in that. But if you don't know what to wear, so I'm saying for those who don't know how to, you know, solve that problem, to seamless panties kafi aati hai. Aap local lingerie store mein jao ya aap Ziva mein ya ye sare, you know, lingerie ke jo apps hai us pe agar aap search टैप पे क्लिक करो सीमलेस पैंटीज, तो आपको तुरंत मिल जाएंगे. एंड या साइज आप देखो, एक बार दुकान में जाके देख लो एंड आपकी साइज फिगर आउट कर लो, यू नो, टॉकिंग विद द गाय लॉन्जरी वाला सेक्शन में. आई मीन लॉन्जरी स्टोर में लड़के आदमी ही रहते हैं मोस्टली, औरतें तो कभी रहती नहीं है. दैट्स व्हाई आई एम सेइंग द गाय, गो एंड टॉक टू हिम एंड आस्क हिम एंड फिगर आउट व्हाट इज योर एग्जैक्ट साइज. नाउ सी H&M में स्मॉल साइज में मुझे स्मॉल साइज के भी लूज हो रहे हैं, तो ना आई फील एक्स्ट्रा स्मॉल लेना चाहिए था, तो वो H&M का हो गया. बट ब्रांड टू ब्रांड एंड प्रोडक्ट अलग अलग दुकान का अलग साइज रहता है, तो यू जस्ट हैव टू फिगर आउट अ वे अबाउट द साइजेस of the sizes, and once you're done with figuring out the sizes, then you'll be good to go to, you know, like which product of which size, you know, you'll be good to go to select that. So seamless panties is something again
I'm stressing and I cannot stress it over that point how much importance it is to have a seamless panty because it does not look good, you know. Agar aap janbujh ke intentionally dikha rahe to baat alag hai, matlab agar if you don't mind it, but if you don't then you should definitely own a seamless panty. And I think I've said it enough, so let's move on to the next panty. So as I was talking about seamless panties, this is the other semi seamless panty that I own. They are different, but again they are of the same type. This is the kind of seamless panty that will not actually not थोड़ा भी आपका दिखेगा नहीं. नॉर्मल कपड़ों की बात कर रही हूँ, ठीक है. एकदम पतले कपड़े हो गए तो उसमें तो ये दिखेगा ही, क्योंकि ये थोड़ा सा थिक हो जाता है ना एजेस पे, तो ये दिखेगा. इसलिए आपको थॉन्ग्स पहनना उसके नीचे जरूरी है. बट आपके जैसे डे टू डे नॉर्मल कपड़े हो गए, जीन्स हो गई, टॉप नहीं, जीन्स हो गई या ट्राउजर्स हो गए, या ऐसे यू नो नॉर्मल जो कपड़े आप पहनते हो, उसके लिए ये पैंटी एकदम बढ़िया रहेगी. सो डेफिनेटली इन्वेस्ट इन दिस काइंड ऑफ सीमलेस पैंटी. ये आपको किधर भी मिल जाएगी, लिटरली किधर भी मिल जाएगी. बैंड्रा का ये जो हिल रोड या ये सब शॉपिंग जो स्ट्रीट शॉपिंग है, वहां पे भी आपको ये सब टाइप्स के सारे अंडरवेयर मिल जाएंगे, सस्ते भी मिल जाएंगे. एंड अगेन आप यू नो यूज कर सकते हो, दो चार महीने फिर फेंक के नहीं वापस यूज कर सकते हो. यू शुड रिसाइकल, कीप रिसाइकलिंग योर अंडीज, हर 5-6 महीने में बदलना ही चाहिए. एंड या दैट्स ऑल फॉर दिस लॉन्जरी वीडियो. I mean, I have tried to cover as much as like the kind of bras and panties that you should own. At least 99% I have covered all of them. But in case if I've missed any, you guys can comment down and let me know, and I will cover it up in part 2. You know, you never know, a part 2 can also happen. So yeah, comment down and let me know what are your views on this video, and yeah, it'll be helpful. So this is it for my video, you guys. I hope this has you know like answered all the questions you guys must be having in your mind. So I hope I've answered them all, and I hope now you know what to wear under what, and not to make a shame or make a fool out of yourself. I hope this helps all my girlies watching, and also if it was helpful then you know the drill. Don't forget to hit the subscribe button, don't forget to hit the like button, and share it with as many as girlfriends you have. Like share it with all of your girlfriends, and yeah, help me make this video you know go you know crazy, because I think all the girls should you know be able to get this video because they deserve it, right? Like all of you girls watching out there, so you know what I mean to say, right? So anyways, I hope you had fun watching this video, and more importantly, I hope it was helpful. And if it was, you know whatever I've said, go do all the good stuff, and I'll see you in my next video of Vlogmas, which will be tomorrow. Come back tomorrow on my channel, okay? And yeah, until then, stay safe, take care, and keep binge watching all my Vlogmas videos. Mwah! Bye bye.